हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है सौरभ और आप देख रहे हैं टेक्नोलॉजी तक यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ एक प्रोडक्ट का मैं रिव्यू करूँगा। ठीक है, प्रोडक्ट के बारे में बताऊँगा, मैं अनबॉक्सिंग करूँगा उसकी। फ्रेंड्स, मेरी तरह जो भी यूट्यूबर हैं, ठीक है, उनके लिए बहुत ही अच्छा मतलब वीडियो बनाने का जो लाइटिंग वगैरह का, ठीक है, उनको दिक्कत रहती है। उनके पास नया नया स्टूडियो बनाते हैं, ठीक है, नया नया चैनल होता है, वो वीडियो प्रोवाइड कराते हैं, बनाते हैं। तो ऐसे में उनके पास ज़्यादा बजट ना होने के कारण वो जो है उनके पास लाइटिंग की व्यवस्था ना हो पाती है। ठीक है, तो ऐसे में फ्रेंड्स मैं एक बहुत ही अच्छा गैजेट आपके सामने लेकर आया हूँ और फ्रेंड्स मैं आज की इस वीडियो में उसी की अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ। जी हाँ फ्रेंड्स, जो लाइट रिंग होती है, ठीक है, आप अपने स्मार्टफोन से अगर उससे जो है अनबॉक्सिंग करते हैं या आप कोई वीडियो बनाते हैं, ठीक है, अपने स्मार्टफोन से, तो ऐसे में आप अपने स्मार्टफोन में उस लाइट रिंग को लगा करके जो है आप अपने जो है मोबाइल से वीडियो प्रोवाइड करा सकते हैं, मोबाइल से वीडियो बना सकते हैं। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में उसी के बारे में बात करने वाला हूँ और फुल अनबॉक्सिंग करूंगा, कितने में आया, कैसे क्या है, सभी कुछ आपको बताने वाला हूँ। तो चलिएगा वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स मैं आपको बताऊंगा कि अभी तक आपने टेक्नोलॉजी तक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें फ्रेंड, साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर लें जिससे हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर जो है आपको मोबाइल की रिव्यू अनबॉक्सिंग भी करता हूँ, साथ ही गैजेट्स की भी रिव्यू अनबॉक्सिंग करता रहता हूँ। तो चलिएगा वीडियो शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, देख सकते हैं अमेजोन की तरफ से ये मुझको प्राप्त हुआ है और मैंने अमेजोन से इसको मंगाया है। और फ्रेंड्स, यहाँ पर जो है मैं इसकी अनबॉक्सिंग करूँगा और इसकी मैं बात करूँ फ्रेंड्स तो ये 3 लाइट्स मोड्स में दिया हुआ है। ठीक है, इसमें आप 3 तरह की मैं आपको दिखाऊंगा अभी जला करके इस लाइट को। तो इसके लिए मैंने इसको जो है ओपन कर लिया है और फ्रेंड्स मैं इसके बारे में पूरा आपको डिटेल में बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले फ्रेंड्स मैं इसकी अनबॉक्सिंग करूँ। अनबॉक्सिंग में आपको एक इसकी केबल मिलेगी जिससे आप जो है अपने एडेप्टर, किसी भी मोबाइल चार्जर का एडेप्टर हो उससे इसे चार्ज कर सकते हैं। ठीक है, इसे साइड रखते हैं। उसके बाद और देखते हैं इसको हम लोग क्या क्या मिला है। उसके बाद फ्रेंड्स इसमें आपको एक कार्ड दिया गया है जिसमें फ्रेंड्स आप देख सकते हैं बोला गया है कि थैंक यू फॉर शॉपिंग ऑन अमेजोन कूपन। इसमें गेट 100 रुपये का कैशबैक आपको दिया गया है। ठीक है, उसके बाद फ्रेंड्स अगला है, इसमें ये दिया हुआ है, देख सकते हैं आप। ठीक है, नेचुरल लाइट ब्यूटी स्किन सेल्फी रिंग लाइट जिसे हम बोलते हैं। ठीक है, बहुत ही अच्छा है और ज़्यादा महंगा भी नहीं है, अच्छे खासे बजट में ये प्राप्त हुआ है। इससे आप वीडियो वगैरह, सेल्फी वगैरह ले सकते हैं। तो मैं इसे ओपन करता हूं और देखता हूं क्या क्या इसमें हमको मिलता है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर इसे में देखिएगा आपको रिंग इस तरह की कुछ मिलने वाली है। उसके बाद फ्रेंड्स आप इसे जो है अपने मोबाइल में इस तरह से लगा सकते हैं। ठीक है, तो देखिएगा आप इस तरह से अपने मोबाइल में इसे यूज कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर मैं इसकी बात करूँ चलाने की, तो आपको यहाँ पर साइड में यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा एक लाइट का बटन यहाँ पर। ठीक है, इसको जब आप दबाएंगे इसे तो आपके सामने ये जल जाएगा इस तरह से। ठीक है, इस तरह से जलेगा। जब आप फिर से इस पर दबाएंगे उसके बाद और इसकी लाइट ज़्यादा तेज हो जाएगी, फिर से इसे दबाएंगे तो और ज़्यादा तेज इसकी लाइट हो जाएगी। फ्रेंड्स, इसे आप चार्ज कर सकते हैं। चार्ज करने के लिए यहाँ पर जो है आप जो आपके लिए डाटा केबल मिली होगी वो यहाँ पर आपको चार्जिंग स्लॉट दिया हुआ होगा, आप इसे जो है इसमें लगा दीजिएगा। उसके बाद जो आपके पास एडेप्टर हो चार्जर का वो वहां पर लगा दीजिएगा। ये आपकी यहाँ पर एक रेड कलर की लाइट जलेगी। ठीक है, आप इसे वहां से चार्ज भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इसकी अगर मैं बजट की बात करूं तो फ्रेंड्स ये मुझको जो है 299 रुपये में मिला हुआ है। ठीक है, बहुत ही अच्छा है अगर आप वीडियो प्रोवाइड कराते हैं, वीडियो बनाते हैं। ठीक है, यूट्यूबर है एक, ठीक है, आपके पास ज़्यादा बजट नहीं है और आप जो है चाहते हैं कि हम कम बजट में इसे जो है वीडियो प्रोवाइड करा दें। आपके पास इतना बजट नहीं है, नया नया चैनल है तो बजट नहीं होता है, मैं समझ सकता हूँ। अगर बजट है तो अच्छी बात है, आप बड़ा और महंगा भी ले सकते हैं। तो फिलहाल फ्रेंड्स ये आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा, आप इसे अमेजोन, फ्लिपकार्ट किसी से भी जाकर ले सकते हैं। ठीक है, तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही और अनबॉक्सिंग कैसी लगी प्लीज एक बार कमेंट करके जरूर बताइएगा। और फ्रेंड्स मैं उम्मीद करूंगा वीडियो आपको पसंद आएगी। फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। फ्रेंड्स, मैं ऐसे ही आपको जो है रिव्यू और अनबॉक्सिंग करता रहूंगा। यहाँ पर मोबाइल की भी अनबॉक्सिंग रिव्यू में करता रहता हूँ। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए।